देखिए दोस्तों, मेट्रो टेक का स्टेबलाइजर है, ऑन नहीं हो रहा था। इसका मॉडल नंबर आप देख सकते हैं। तो इसमें ये दिक्कत था, इसका ड्राइवर का ब्रिज खराब हो गया था। मैंने चारों ड्राइवर चेंज करे हैं। इस वक्त ये ऑन कंडीशन में है। देखिए दोस्तों, ऑन हो गया है। ज़्यादा करके इस सब में यही दिक्कत आता है।